नमस्कार, मैं हूं जयश्री नागदा और आप देख रहे हैं सीबीसी न्यूज राजस्थान। पश्चिमी राजस्थान में सक्रिय हुए मानसून ने सभी के मन को रोमांचित कर दिया, लेकिन उदयपुर की मुश्किलें बढ़ा दी हैं। हर कोई बारिश में नगर निगम को याद करता नजर आया। पूरा उदयपुर जलमग्न हो गया। ऐसे में शहरवासी पानी से गाड़ी निकालने की जुगत में लगे रहे और नगर निगम को कोसते रहे, क्योंकि स्मार्ट सिटी बनाने के नाम से इतने सालों से पूरे शहर में काम चल रहा है। लेकिन ये हालात देखकर हर तरफ ये बातें होती रही कि कहीं स्मार्ट सिटी मॉडल फेल न हो जाए। हर गली, हर चौराहा जलमग्न और सड़कों का भी फिर से वही खस्ता हाल। लोगों के तो घरों में भी पानी घुस गया। कभी धीमी तो कभी तेज बारिश होने से शहर की सड़कें तलैया बन गई। देहलीगेट, उदयपोल, सूरजपोल, बापूबजार, अमल का काटा, हाथीपोल, गुलाबबाग, कालाजी-गौराजी, बड़ा बाजार, तीज का चौक, हिरन मगरी, बसंत विहार, बोहरा गणेशजी, मल्लातलाई चौराहा, UIT पुलिया, सुखाड़िया सर्कल सहित शहर की अधिकांश सड़कों पर पानी भर गया। बारिश के चलते शहर के कई इलाकों में पेड़ गिर गए। इससे कुछ जगह यातायात भी प्रभावित हुआ। TRI परिसर में पेड़ सड़क पर आ गिरा। इससे यहां से गुजरने वाले वाहन चालकों को भी परेशानी हुई। सड़कों पर पानी भरा होने से इसमें होकर गुजर रहे वाहन बंद हो गए। ऐसे में वाहन चालकों को इन्हें खींचकर भी पानी से बाहर निकालना पड़ा। सबसे अधिक परेशानी दुपहिया वाहन चालकों को हुई। हर कुछ दूरी पर सड़क पर भरे पानी में से वाहन निकालते समय कई वाहनों के साइलेंसर में पानी भर गया। इससे वाहनों को किनारे ले जाकर वाहन चालकों ने ही इन्हें दुरुस्त करने के जतन किए। मानसून के आते ही हर बार की तरह उदयपुर नगर निगम और स्मार्ट सिटी कंपनी के काम की सारी पोल खुल गई और उनके सारे दावे खोखले साबित होते दिखाई दिए। चुनावों के समय किए गए वादे धूमिल पड़ते दिखाई दे रहे हैं। सीबीसी न्यूज राजस्थान की यह खबर आपको कैसी लगी, नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आप YouTube पर देख रहे हैं तो सीबीसी न्यूज का चैनल सब्सक्राइब करिए, पास में दिख रहे बेल आइकन को भी दबाइए, ताकि जब भी हम आपके लिए कोई खबर, कोई जानकारी लेकर आए तो सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचे। अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो सीबीसी न्यूज का पेज लाइक करिए। अगर आप इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो आप हमें फॉलो कर सकते हैं।